टुडेज सेशन हम स्टार्ट करेंगे उससे पहले आई वुड लाइक टू आस्क आई विल जस्ट शो यू सम एमसीक्यूज जो कि एग्जाम्स में आ चुके हैं और आते रहते हैं रूटीन लेवल के इस तरह के एमसीक्यूज. 48 years old male with a history of chronic alcoholism who is continuing to perform adequately on the job will most often have which of the following findings in liver? It's a very easy question. Alcohol is the leading cause of fatty change. I told you yesterday also. So fatty change is the right answer. Number B is the right option. Baki options jo hain, wo bilkul irrelevant hain. Isse koi unka link nahi banta hai. Thank you. Number two hai, after years of breathing dirty city air, your lungs have accumulated. Another easy question. Lekin lipofuscin jo hai, wo isme aata nahi hai. Melanin ka tuk nahi banta. I told you all yesterday, if you remember. The feeling, the best one is anthracotic pigment, that is carbon. Let's go to the next one. This is a very easy and a very famous one from part one. The presence of squamous epithelium in the lower trachea of 42 years old female with a history of smoking is called metaplasia. And you can change his eye. Right? And another very beautiful MCQ. Beautiful se kehta hu ki aasan bahut hai. Aise MCQ bade maza dete hain aapko karte ho kyunki obviously aap pe time zaya nahi karte inke upar. Light brown perinuclear तो उसमें क्या होगा fibers के अंदर पड़े हुए cardiac fibers में. So lipochrome from wear and tear. Fine. बाकी सब तो कोई इसमें कोई link नहीं बनता. बाकी सब की अपनी scenarios हैं और ये बिल्कुल different है. Fine. Hypertrophy is best illustrated by another part one MCQ. The uterine myometrium in pregnancy, female breast at puberty, liver, ovary, and cervix. It's an easy one. Uterus for sure in pregnancy. एक बंदा है जो daily vitamins with iron ले रहा है. His liver will most likely show hemochromatosis because this is increase in iron. Fine. As a physician, you should be concerned about a surgical pathology report that describes metaplasia cause. देखने क्या इसमें आपको फिट लगता है फिट होगा बिकॉज या तो ये इरिवर्सिबल टिश्यू डैमेज है ये गलत है या ये एक ऐसे इरिटेंट से है जो कि अवॉइड किया जा सकता है या ये हाइपरप्लेजिया कर सकता है या इसकी एटियोलॉजी में वायरल इन्फेक्शन हैं या पेशेंट विल गो इनटू डिस्प्लेसिया. तो उसमें दो ऑप्शंस कुछ सही लगती हैं बी एंड ई. फाइन. तो जो हमारे पास इसका आंसर फिट इन है उसके अंदर वो है बी. इट मे बी ड्यू टू एन इरिटेंट दैट कैन बी अवॉइडेड. डिस्प्लेसिया इसलिए नहीं है बाद में बारी आती डिस्प्लेसिया की और टाइम लेता है ठीक ठाक मेटाप्लेसिया आप उसको रिमूव कर दो तो चीजें ठीक हो सकती है. फाइन. सो लेट्स स्टार्ट टुडेज लास्ट टॉपिक फ्रॉम द फर्स्ट चैप्टर दैट इज एपोप्टोसिस. मैं कल ये सोच रहा था कि बहुत लंबी चीजें हो जा रही हैं लेकिन क्रैश कोर्स वी हैव टू बी शॉर्ट बट मैं क्या करूं ये चीजें ऐसी हैं जो कि समझानी पड़ती हैं बट टुडे फ्रॉम टुडे आई विल डेफिनेटली स्क्वीज माई थिंग्स कि मैं बहुत फोकस होकर जाऊँ क्योंकि एक्चुअली जब आप पढ़ाते हो ना तो आपको लगता है कि अगले स्टूडेंट्स जो बैठे हैं सामने उनको मजीद एक्सप्लेन करना चाहिए. So that's why I try to engulf things more and more. Anyway, देखिए आपको help बहुत करेंगे इंशाल्लाह. You will see. Apoptosis जो है ये आपको मैंने बताया था उस दिन के दो modes of death होते हैं necrosis या apoptosis. Necrosis injury के बाद होती है. Apoptosis बहुत different है. ये एक तरह से खुदकुशी है cell की. एक ऐसा process जिसमें cell बकायदा planning के साथ अपनी death करता है. To eliminate unwanted or dysfunctional cells. का मतलब होता है falling off, यानी गिरना. और इस दौरान जब apoptosis होती है आप देख रहे हैं ये पूरा cycle बना हुआ. This is a normal cell on the left. Cell shrink होगा, chromatin condense होगा, membrane में blebbing भी वैसे ही होगी जिस तरह होती है पहले. और फिर nuclei collapse कर जाएंगे, blebbing continues. और फिर without the membrane rupture. That cell will be divided or forced into multiple apoptotic bodies. और फिर इन्हें खाने कौन आएगा? The last step, macrophages. I told you yesterday also, the only one cell has the capacity to engulf debris or dead things, and that is macrophage, the largest inflammatory cell in the tissues. Do you remember which is the largest inflammatory cell in the blood? That is a monocyte.
एग्जाम्पल्स की मैं बात कर रहा था एपोप्टोसिस की. एग्जाम्पल्स कैन बी फिजियोलॉजिकल कैन बी पैथोलॉजिकल. फिजियोलॉजिकल में जब एम्ब्रियो बनता है वो भी एग्जाम्पल है एपोप्टोसिस की. मेंस्ट्रुअल साइकिल में भी एग्जाम्पल्स हैं एपोप्टोसिस की. फाइन. थाइमस में सेलेक्टिव डेथ ऑफ लिम्फोसाइट्स इज आल्सो एपोप्टोसिस. वो तमाम अनवांटेड सेल्स को निकाल देते हैं. कल मैंने बताया था आपको काउंसिलमेंट बॉडीज का एल्कोहलिक हेपेटाइटिस में, वो भी एग्जाम्पल है एपोप्टोसिस की. वो हाइलाइन नजर आती हैं. ग्राफ्ट वर्सेस होस्ट डिजीज जो है वो भी एग्जाम्पल है एपोप्टोसिस की. एंड द फेमस बीमारी जो के है सिस्टिक फाइब्रोसिस, बच्चों में कॉमन होती है, एक खास जीन की वजह से होती है खराबी से, जिसमें आपके लंग्स में ब्रोंकाइटिस हो जाती हैं, डक्ट्स ऑब्स्ट्रक्ट कर जाती हैं और पैंक्रियाटिक एट्रोफी हो जाती है. इट्स ऑल एग्जाम्पल्स, एग्जाम्पल मिलती हैं आपको एपोप्टोसिस की. मॉर्फोलॉजी वाइज यही छोटी सी बात सुन लें कि सेल श्रिंक करता है, ब्लेब्स बनते हैं, एपोप्टोटिक बॉडीज बनती हैं और उन्हें फिर खाया जाता है थ्रू मैक्रोफेजेस. दिस इज एन एपोप्टोटिक सेल. ये देख रहे हैं आप, हाई पार देखें. जब भी एपोप्टोटिक सेल बनता है तो बाहर एक आर्टिफेक्चुअल सी क्लियरिंग हो जाती है, बिल्कुल ये टूटने को तैयार है. इसको आपने कंफ्यूज नहीं करना पिकनोसिस से, बिकॉज उसके बैकग्राउंड पे यू विल गेट इंफ्लेमेटोरी सेल्स. यहाँ कुछ नहीं है, इट्स अ क्लीन प्रोसेस. This is all councilman bodies showing hyaline change and the arrow is showing them. ये देखिए apoptosis हो रही है skin में और जहां जहां हो रही है वहां बाहर artifactual clearing हो रही है. Fine. ये छोड़ दें, अब जरूरत नहीं है. Let me show you apoptosis. इस तरह होती है apoptosis, लेकिन यहाँ चल नहीं रहा, छोड़ दें इसको भी. Sorry, इसको so sorry, wait, wait, wait. हाँ, okay. So आगे चलेंगे, इसको भी छोड़ दीजिए, जरूरत नहीं है. हाँ, द एग्जामिनेशन पॉइंट. दो पाथवेज होते हैं स्टूडेंट्स, बड़ा गौर से सुनिएगा, जो कि करते हैं एपोप्टोसिस. एक होता है स्टार्ट और एक होता है फिनाले. स्टार्ट को हम कहते हैं इनिशिएशन, यानी कि एपोप्टोसिस का स्टार्ट, और एग्जीक्यूशन जो है वो फाइनल स्टेप है. ठीक है, आई बी फोकसिंग ऑन द एग्जामिनेशन पॉइंट्स ओनली, बिकॉज इट्स अ वेरी कॉम्प्लिकेटेड थिंग टू गो ऑन फॉर अ लॉन्ग लॉन्ग लेक्चर. इनिशिएशन जो है स्टूडेंट्स दो तरह से होती है, या वो एक्सट्रिंसिक होती है सेल मेम्ब्रेन के थ्रू, या वो इंट्रिंसिक होती है माइटोकॉन्ड्रिया के थ्रू. जब हम एक्सट्रिंसिक पाथवे की बात करते हैं तो आपके सेल्स की मेम्ब्रेन्स पे कुछ खास तरह के वहां पर खड़े हुए हैं पहरेदार, जिन्हें हम कहते हैं डेथ रिसेप्टर्स. जब भी डेथ के सिग्नल्स आते हैं, ग्रोथ फैक्टर्स वगैरह आके अटैच होते हैं इन रिसेप्टर्स पे. जैसे ही वो अटैच होगा, ये तमाम फास्ट रिसेप्टर्स जो हैं, जो कि डेथ रिसेप्टर्स हैं, ये इकट्ठे होंगे और डेथ डोमेन बनाएंगे. ये डोमेन जो है ये फिर सिग्नल्स भेजती है अंदर की तरफ थ्रू सर्टन एंजाइम्स, जिनका नाम होता है कैस्पेसेस. सवाल आता है कैस्पेसेस क्या होते हैं? कैस्पेसेस आर एंजाइम्स जो कि प्रमोट करते हैं एपोप्टोसिस को. जब इनिशिएटर होते हैं वो होते हैं इनिशिएटर कैस्पेसेस, और जो एग्जीक्यूशन करेंगे फाइनल बात में वो होंगे एग्जीक्यूशनर कैस्पेसेस. जो कैस्पेसेस यहाँ काम कर रहे हैं उन्हें कहेंगे हम इनिशिएटर कैस्पेसेस. ठीक है, तो दारी मेरी बात की ना. इन कंट्रास्ट द इंट्रिंसिक पाथवे के सिग्नल्स मेम्ब्रेन से स्टार्ट नहीं होंगे, वो स्टार्ट होते हैं अंदर से ही. दैट्स व्हाई दे आर कॉल्ड इंट्रिंसिक पाथवे, और वो होते हैं स्टार्ट माइटोकॉन्ड्रिया से. जब भी डेथ सिग्नल्स आएंगे माइटोकॉन्ड्रिया से, आई शोड यू सम टाइम बिफोर दैट स्लाइड, जिसमें से आपकी प्रोटीन्स निकलती हैं साइटोक्रोम सी वगैरह, वो एमपीटी से बाहर निकलती हैं और स्टार्ट द इनिशिएटिंग कैस्केड ऑफ एपोप्टोसिस, और फिर वो डिफरेंट जीन्स और प्रोटीन्स के थ्रू मिलकर एपोप्टोसिस करती हैं. फाइन. सो एक्सट्रिंसिक पाथवे जो है वो देख रहे हैं आप इस डायग्राम में, देखें आप बाहर सेल मेम्ब्रेन है, वहां पर ये फास्ट के रिसेप्टर्स पड़े हुए हैं और वो डेथ डोमेन बना रहे हैं. अब एग्जाम में सवाल आता है कि कौन से कैस्पेसेस हैं जनाब जो के इनिशिएशन करते हैं. तो आपकी इतला के लिए कैस्पेस 8 जो है वो करता है इनिशिएशन थ्रू सेल मेम्ब्रेन द एक्सट्रिंसिक पाथवे, और जो माइटोकॉन्ड्रिया के थ्रू करेगा यानी कि इंट्रिंसिक पाथवे के थ्रू, वो होगा कैस्पेस 9. सो सवाल का जवाब क्या हुआ कि विच आर इनिशिएटर कैस्पेसेस 8 एंड 9. फाइन. 8 और 9 जो है वो इनिशिएटर में आते हैं कैस्पेसेस. बड़ा इंपॉर्टेंट एमसीक्यू है ये भी, ये आपको आना चाहिए. ये करते हैं थ्रू एक्सट्रिंसिक पाथवे कैस्पेस 8. सिमिलरली इन द इंट्रिंसिक पाथवे देख रहे हैं आप आराम से वो
साइटोक्रोम सी बाहर आ रहा है थ्रू माइटोकॉन्ड्रिया, BCL2 जीन वगैरह के थ्रू होता हुआ वो आके प्रोकैस्पेज 9 को एक्टिवेट कर रहा है, जो कि सोया होता है पहले, फिर वो एक्टिवेट होता है कैस्पेज 9 और फिर वो भेज देता है उसको फाइनल स्टेप यानी कि एग्जीक्यूशन में, ठीक है। सो हमारा इस तक का जो हासिल होगा पॉइंट वो ये होगा कि इनिशियल दो मेथड से एक एक्सट्रिंसिक सेल मेम्ब्रेन बाहर है, एक्सट्रिंसिक हो गया फाइन, और इंटरनली थ्रू माइटोकॉन्ड्रिया बिकॉज वो अंदर है तो माइटोकॉन्ड्रिया से होगा, और मैं दोनों में कैस्पेजेस कौन से हो रहे हैं 8 और 9 फाइन। सो ये होता है, मैं बाद में आता हूँ जीन्स पे, जीन्स के नाम क्या करने हैं आपने याद, और फिनाले में फिर आखिर ये देख लें आप जरा एक्सट्रिंसिक पाथवे डेथ रिसेप्टर्स के थ्रू कैस्पेजेस नंबर 8 एंड सेल डेथ हो जाती है उसके बाद, और इंट्रिंसिक में साइटोक्रोम सी इज द मेन प्लेयर जो बाहर निकलता है माइटोकॉन्ड्रिया से और फिर कैस्पेज 9 को एक्टिवेट करता है और फिर उसके बाद सेल डेथ हो जाती है। अब सवाल ये उठता है कि अब हम आ रहे हैं टुवर्ड्स अ फाइनल थिंग एग्जीक्यूशन, एग्जीक्यूशन में क्या होना चाहिए जनाब, उसमें बनती हैं एपोप्टोटिक बॉडीज, अब वो बॉडीज जो हैं उन्हें खाना जाता है थ्रू मैक्रोफेजेस। एग्जीक्यूशन में जो कैस्पेजेस यानी कि एंजाइम्स जो एपोप्टोसिस करते हैं हेल्प करते हैं उनके नंबर जानना चाहते हैं हम, दे आर 3 और 6 फाइन। सो 3 और 6 आपने भूलने की बात है बिल्कुल नहीं है, 3 और 6 जो है कैस्पेजेस वो एग्जीक्यूशन करेंगे और 8 और 9 जो है वो इनिशिएशन करेंगे। अब एग्जाम्पल में कोई भी सवाल आपको आता है यहाँ तो कैन इजीली डू दैट, डेथ रिसेप्टर्स कहाँ होते हैं सेल मेम्ब्रेन पे होते हैं, क्या करते हैं एपोप्टोसिस करते हैं, कैस्पेज कौन सा इन्वॉल्व होता है नंबर 8 होता है, इस तरह से फाइन। एक और बड़ा इंपॉर्टेंट सवाल होता है कि कौन से जीन्स हैं जो कि प्रमोट करते हैं एपोप्टोसिस को और कौन से हैं जो इनहिबिट करते हैं, बड़ा फेमस जीन है ये देख रहे हैं आप, तो जो पहले देख रहे थे जो इनहिबिट करते हैं वो तो आप जानते हैं BCL2 फैमिली है जो कि इनहिबिट करती है एपोप्टोसिस को, कंट्रोल रखती है, और जब भी सिग्नल्स आते हैं तो फिर ये इनएक्टिव हो जाते हैं और फिर एपोप्टोसिस हो जाती है। प्रमोट कौन से करते हैं इस टाइम पे याद रखना है, 3 Bs होते हैं मशहूर अजीम, 3 Bs हैं बैक्स बैक और बिम BBB, ये तीनों प्रमोट करते हैं एपोप्टोसिस को, बैक्स बैक और बिम जो है ये प्रमोट करते हैं एपोप्टोसिस को। और आगे जब हम पढ़ेंगे न्यूप्लेजिया यू विल गेट टू नो एक और बड़ा फेमस जीन है, बड़ा फेवरेट जीन है सबका क्योंकि वो मॉलिकुलर पुलिसमैन भी होता है, उसे कहते हैं P53, इसका नया नाम है TP53 हो चुका है अब नई बुक्स में, सो द नेम इज चेंज नाउ, बट ये बहुत सारे काम करता है और में से एक काम ये भी है कि ये प्रमोट करता है जनाबे वाला एपोप्टोसिस को फाइन। सो ये जीन्स जो है 3Bs और 53 ये प्रमोट करते हैं और BCL2 फैमिली जो है ये इनहिबिट करती है एपोप्टोसिस को फाइन। जनाब ये था आपका एपोप्टोसिस, तो होपफुली आपको समझ में आ गया होगा, हम चलेंगे आगे बिकॉज बहुत इसको मैं मोर टाइम नहीं दे सकता वरना ये काफी ज्यादा लंबा हो जाता है। सो होपफुली आप सबको समझ में आ गया होगा टॉपिक ऑफ एपोप्टोसिस, एंड विदाउट डिले हम चलेंगे आगे, और अब मैं बहुत एहतियात से जाऊंगा टूवर्ड्स मेन पॉइंट, मुझे लगता है कि इन क्रैश कोर्सेज वी हैव टू बी वेरी शॉर्ट एंड क्रिस्प बट एलेबोरेटिव, यानी कि कोई पॉइंट मिस ना हो जाए आपके एग्जाम का, वो हमारी पहली प्रायोरिटी होगी। और मेड होम भी यही विजन लेकर आया है कि कॉन्सेप्ट तो हों लेकिन साथ में पॉइंट्स चलें क्रैश कोर्सेज में फाइन। जनाब फाइनली वी एंडेड द फर्स्ट चैप्टर जो कि बड़ा मेन था, और आप जानेंगे आगे कि जिनकी बेसिक्स फर्स्ट चैप्टर की स्ट्रांग हो जाती हैं उनको आगे पढ़ने में बहुत आसानी होगी। इन्फ्लेमेशन को हम लेकर चलते हैं, शुरू करते हैं, जब भी एक तरह से समझ लें कि प्रोटेक्टिव रिस्पॉन्स है और ये डायनामिक रिस्पॉन्स है आपकी वेसल्स का टूवर्ड्स इंजरी। जब भी बॉडी में कोई बैक्टीरिया आता है, कोई चीज आती है फॉरन बॉडी, सो हमेशा बॉडी रिस्पॉन्स शो करती है थ्रू इन्फ्लेमेशन। जिस तरह कहते हैं ना एकदम से आग लग जाना, बिल्कुल वैसे ही इसका नाम पड़ा इनफ्लेम, इन्फ्लेमेशन। एकदम से बॉडी घबरा जाती है और वो जाती है प्रोटेक्ट करने इंसान को कि हम कुछ करें, अपने मुहाफिज भेजें न्यूट्रोफिल्स वगैरह जो ताकि इसको इन्फ्लेमेशन को ठीक कर लें। सो बेसिकली इन्फ्लेमेशन जो है रिस्पॉन्स है वेसल्स का। इसको छोड़ दें आप, पुरानी बात है ये, देखिए आप अल्सर ऐसे हो जाते हैं गैस्ट्रिक, ऑल पार्ट ऑफ इन्फ्लेमेशन, फेमस 5 कार्डिनल साइंस ऑफ इन्फ्लेमेशन, हाइपरीमिया,
रेडनेस, वार्म्थ, पेन, स्वेलिंग एंड लॉस ऑफ फंक्शन, ये सब जानते हैं आप लोग, बड़े फेमस साइंस होते हैं इन्फ्लेमेशन के। ये देखिए आप, हम लोग वैसे भी दिखा रही थे कि किए थे। उसके बाद से मैं ये कंट्रोवर्शियल एमसीक्यूज जो हैं इसके ऊपर मैं वो करना शुरू होगी कि इसका मैं आंसर ढूंढूं, इसका आंसर ढूंढूं। अच्छा तो उसके ऊपर फिर मुझे बहुत होता है कि एक चीज जो हम पढ़ रहे हैं वो है ही गलत। मतलब वो रेफरेंस बुक्स, अब जिस तरह रॉबिन्स है, मतलब बड़ी बड़ी बुक्स, उसको आप इस टाइम पे नहीं खोल सकते हो, आप किस तरह खोलें। लेकिन छोटी बुक्स पे बहुत ज्यादा मिस्टेक्स होती हैं। कोई बात नहीं, देखो मेरी बात सुनो, जो भी बुक है ना, अगर इसमें मिस्टेक है तो ये बात है कि ये तो एक बात है कि कुरान पाक के अलावा किसी बुक में ऐसी बुक बनी नहीं है जिसमें मिस्टेक ना हो। हम लोग गाइनी बुक्स में पढ़ते हैं एविडेंस बेस्ड मैनेजमेंट और ड्यूहर्स्ट, और ये हमारे लिए माना जाता है कि ये बुक जो है ना लाइक अ बाइबल ऑफ गाइनी। और इस जब मैंने गाइनी पढ़ाना शुरू की तो मेरे पास लिस्ट ऑफ 100 मिस्टेक्स हैं इन दोनों स्टैंडर्ड बुक्स में, और मैंने उनके ऑथर्स को मेल भी भेजी है कि इनको देखें देखें कि कोई बुक वाकई ही रेटा फ्री नहीं होती। और लेकिन फिर भी अगर आप रीजनेबली कंपेयर करें इनको एमसीक्यूज बुक से, तो एमसीक्यूज बुक जो है ना दे आर फुल ऑफ रेटा, क्योंकि उसमें रिकॉल्स पुअर होते हैं और जो ऑथर की अपनी परसेप्शन है वो आ जाती है। और वो बच्चे लिखने वाले होते हैं ना, आपके जो एफ सी पी एस 1 की किताबें हैं ना, अनफॉर्चुनेटली उनमें से एक ऑथर भी एफ सी पी एस नहीं है, नहीं है ना? एग्जैक्टली एग्जैक्टली, यही मसला है ना मैम। और अगर मेडिसिन के एमसीक्यूज कंट्रोवर्शियल, मेडिसिन, हाँ मेडिसिन के जाएंगे डॉक्टर जहीद के पास, ये इज गोल्ड मेडलिस्ट एफसीपीएस है और डबल एफसीपीएस, तो वी विल ट्राई विद दिस फैकल्टी के रेगुलर कोर्स में हम आपके कंट्रोवर्शियल एमसीक्यूज की बुक ही बना दें, या कोई ऐसी चीज पीडीएफ में दे दें कि वो जो आप डिफरेंट सोशल मीडिया चीजें यूज करते हो, चैनल्स यूज करते हो, टाइम बच जाए। लिटरली मुझे जब मैंने पढ़ाना शुरू किया तो व्हाट्सएप पे मुझे रोजाना 10-20-30 कंट्रोवर्सीज आती थी, जिनको हल करने के लिए मुझे 24 घंटे व्हाट्सएप देखना पड़ता था, क्वालिटी ऑफ लाइफ बिल्कुल खराब हो रही थी। टेलीग्राम पे भी यही मसला है, बहुत सारे एग्जैक्टली आप कितना देखोगे यार, एक बात दो बात, मतलब आप बिल्कुल एबनॉर्मल लगते हो कि आपके हर वक्त हाथ में मोबाइल है, हर वक्त आप फजूल बातों पे लड़ रहे हो, फेसबुक पे लड़ रहे हो। तो वी विल ट्राई टू हेल्प यू पीपल इन दिस कि हम एक ही दफा आपको सारे रिकॉल्स विद रेफरेंस विद एक्सप्लेनेशन जो भी आपके रेयरली हुआ करेंगे हम दे देंगे। बैकवर्ड तो मैं नहीं चाहूंगी 2019, लेकिन 2020 के बाद जो हमारे ऑर्गेनाइजेशन की पॉलिसी है वो यही होगी, रिकॉल्स अगर वो पहले तो वो हेल्दी रिकॉल्स बैलेंस्ड हो और उनके ऑप्शंस भी, और उसके साथ फिर हम आपको हेल्प आउट करें कि आप एक ही सिटिंग में ना, अगर आप 50 एमसीक्यूज कर रहे हो तो आपको बार तरह की कंट्रोवर्शियल मुझे फील होते हैं जब मैं कर रही होती हूँ, तो मैं उनको खुद चेक करती हूँ, तो जब मैं जो मुझे समझ नहीं आ रहे होते या मैंने उनको उनको से ग्रास्प नहीं किया, जब मैं उनको खुद चेक करती हूँ, उनको इंश्योर करती हूँ साइंस का ये आंसर है, तो वो मुझे दोबारा कभी देखने के नहीं पड़ते, वो भूलते नहीं है फिर, क्योंकि वो मैंने खुद स्ट्रगल करके ढूंढे। जिस चीज के लिए आप स्ट्रगल करते हो ना वो पे भी करते हैं। अब हमने अगर इतनी स्ट्रगल करके एफसीपीएस किया है, अगर कोई ऐसे ही हाथ में आ जाए तो वो एफर्ट एक जगह है, उस बच्चे की एफर्ट जो 10वीं दफा कर रहा है पास, उसकी एफर्ट अपनी जगह है। तो फर्स्ट टाइम में तो तुक्के से पास हो गए, चलो अल्लाह की तरफ से लक है या चलो अच्छे बच्चे हो, लेकिन ये जो 10 दफा इस पेपर को देखा है, इसकी एक चीज को देखा है, यही चीजें फिर आपकी प्रैक्टिकल लाइफ में बहुत अच्छी होती है। FCPS में ये मशहूर है कि जिसने FCPS 3-4 दफा किया ना और फिर पास किया, तो he or she can easily manage his patients. First time वाले जो बच्चे होते हैं फिर वो पूछ ही रहे होते हैं ना, तो अल्लाह के हर काम में मसलियत भी होती है। मैं ये नहीं कह रही कि हर दफा फेल हो जाओ, फेल होना अच्छी बात है, लेकिन अगर लेकिन आप एफर्ट करते हैं, हाँ जी वो तो वो है, लेकिन ये भी बहुत बड़ी हेल्प है। तो ये फर्स्ट टाइम आई एम जॉइनिंग एनी कोर्स, मैं तो अपनी एफर्ट पे बिलीव कर रही थी, लेकिन बाकी जब आपको कुछ जो प्रोफेसर हैं या जिस तरह के दे आर वेरी नॉलेजेबल, उनको ज्यादा हमसे पता है, उनसे जो आप चीज वो बता रहे हैं आपको, वो आप उस टॉपिक को जब दोबारा रीड करते हैं तो यू ग्रास्प मोर, आपको उसकी सारी वो एम्बिग्यूटीज जो भी होती है माइंड में वो सब खत्म हो जाती है। हाँ देखो दुरेशवार, अभी मैं कल ही एक एमसीक्यू पढ़ रही थी जिसमें बोला हुआ था कि प्रोजेस्टेरॉन का जो हॉलमार्क है मेंस्ट्रुअल साइकिल में वो क्या है,
और उसमें उन्होंने बहुत सारी बातें लिखी हुई थी, और जो उन्होंने चूज किया था वो तो मुझे पता नहीं, लेकिन जो आंसर था ना वो था सेक्रेटरी चेंज, क्योंकि मुझे पता है मैं गायनेकोलॉजिस्ट, मतलब आई हैव गिवन माय 7-8 years टू मेंस्ट्रुअल साइकिल, आप ये समझ लें, और विदाउट एनी डाउट आई नो कि इट इज सेक्रेटरी चेंजेस जो कि प्रोजेस्टेरॉन का ही काम है. और नीचे फेसबुक पे समवन हैज गिवन सो मैनी रेफरेंसेस फ्रॉम रॉबिन, फ्रॉम पता नहीं कहाँ कहाँ से, और उसमें यह साबित हुआ हुआ था कि ये सेक्रेटरी चेंज तो नहीं है. और नीचे नीचे 200 कॉमेंट्स थे जिसमें वाह वाह हो रही थी. एंड आई वाज जस्ट शॉक्ड. वो हमारा भी आपकी इस तरह की जो एफर्ट है, जो इतने वो हैं सीनियर्स हैं और जो इतने नॉलेजेबल हैं, उनके बल्कि एफर्ट से हमें फायदा हो रहा है कि वी हैव टू डू लेस वर्क, कि हमें इधर इस तरह के जो एमसीक्यूज जो हमें समझ नहीं आ रहे उनके ऊपर हमें टाइम कम लगता है. तो वो अब ये जिस तरह सर एजाज इतना अच्छा बता देते हैं कि हमें वी डोंट हैव एनी क्वेरी, तो हमें इधर उधर कुछ पूछने की जरूरत नहीं, जो हमें समझ आ गई है अपने बुक से देख लिया, वी डू बिलीव यू कि आपने जो बताया बिल्कुल सही है. तो हमारी अपना टाइम बचता है, हमारा टाइम हाँ एग्जैक्टली टाइम बहुत सेव होता है इस तरह. उसकी लाइफ इजी है एग्जाम के नजदीक. आपने बता बहुत सारी किताबें पढ़ी हुई होती है, और जब आप किताबें पढ़ रहे होते हो जो चीज माइंड में जा रही होती है उसको रिवाइज करना भी बहुत जरूरी होता है, क्योंकि मेमोरी जो सर्किट्स हैं वो रिवीजन से एनहेंस होते हैं ना. इज दैट ऐसा ही है ना, जब रिवीजन का टाइम आता है तो टाइम शॉर्ट होता है, किताबें बहुत ज्यादा होती हैं और पता नहीं होता कि चीज कहाँ से पढ़ी थी. तो रिवीजन को ऑर्गेनाइज करना बहुत जरूरी, चीज को इम्पोज करती हूँ कि वो फाइल बना के मुझे मैसेज भी करें फिर का. लेट्स सपोज अगर डायबिटीज है, हाइपरटेंशन है, प्रोलैप्स का केस है, ठीक है, या मेंस्ट्रुअल डिसऑर्डर्स का केस है, या फाइब्रॉइड है, एडिनोमायोसिस है, या कोई मैलिगनेंसी है, अगर इनको मिला भी लें तो ये 20 मेजर केसेस बन जाते हैं. तो मैं इनके शुरू में ही 20 फाइल्स बनवा लेती हूँ. अब मैं उनको ये बोलती हूँ कि डायबिटीज अगर आपने अपने रूटीन में देखना है, ट्रेनिंग शुरू की है, काफ़ी केसेस देखोगे डायबिटीज के, जीडीएम के, तो जितने भी आपने समरीज हैं उनकी एक ही फाइल में लगाते जाना है. आपने कोई बुक पढ़ी है डायबिटीज पे, आपको जो चीज़ पसंद आई है या तो आप उसको हैंड रिटन निकाल लो या वहाँ से वो पेजेस ही निकाल लो, उस फाइल में लगा लो. आपने 10 टीचर से डायबिटीज पढ़ी है, आप 10 टीचर से डायबिटीज को सेपरेट कर लो, वो दो पेज उसी फाइल में लगा लो. आपने कोई वर्कशॉप अटेंड की है और आपने डायबिटीज की केसेस देखी, आपके नोट्स बनी हुई है, अब वो डिफरेंट नोट्स बुक्स में है, उन्हीं नोट्स बुक से वो 2-3 पेज निकाल के उधर ही डायबिटीज की फाइल में लगा लो. By the time you will be people will end your training, आपकी अपनी डायबिटीज की सिलेक्शन होगी, प्रोफाइल होगी, इंसाइक्लोपीडिया होगा. अब आपको बहुत ज्यादा बुक्स नहीं देखनी, गाइडलाइन भी वहीं लगी हुई है, बुक्स जो पढ़ी है वो वहीं लगी हुई है, जो आपके पर्सनल नोट्स हैं वो वहीं लगे हुए हैं. तो ये कितनी अच्छी आपकी ऑर्गेनाइज किस्म की रिव्यू हो जाती है, और आप इजिली जो है वो एक केस जो है ना विद इन 10 minutes गो थ्रू कर लेते हो, जो कि रिवीजन टाइम पे भी आपके 10 घंटे लेने वाला था. ऐसा ही है ना. जज़ाकअल्लाह, ये बहुत अच्छा आपने आइडिया दिया, इट विल इंशाल्लाह जब कर लेंगे क्लियर तो इट विल हेल्प अस लॉट. ये आइडिया मैम एक चीज आपसे, हेलो, हाँ जी बात करें मैम, कैन वी रिलाई ऑन दिस क्रैश कोर्स फॉर द फॉर होल ऑफ आवर रिवीजन? नो बेटा, मैं ये नहीं कहूंगी, क्योंकि क्रैश कोर्स में बहुत सी चीजें कॉम्प्रोमाइज हो सकती, कोई सिस्टम हमने ऐड नहीं किया. हाउ यू कैन रिलाई, हम आपको बस असिस्ट करवा चीजों को आपने लेके कैसे चलना है, जो आपके मेजर टॉपिक्स हैं, ठीक है. इफ यू विल माइनर टॉपिक्स नहीं हुए यस, और फिर एक ट्रस्ट जो है ना, सो वी आर टू प्रोवाइड आवर बेस्ट इन आवर रेगुलर सेशंस, जहां हमें पता होगा कि हमने शुरू से एक टॉपिक पढ़ाना है, सारी पढ़ाना है, दूसरा टॉपिक हमें पता है. मैं फॉर जून अटेम्प्ट लास्ट मंथ में हम लोग जो शॉर्ट बुक्स है उनसे बाकी मतलब जो कवर इसमें हो जाएगा वो तो हमारा अच्छा हो रहा है, मुझे तो लग रहा है कि अच्छा हो रहा है, जो कुछ रह जाएगा वो शॉर्ट बुक्स से हम कवर कर लें तो. हाँ जरूर जरूर कवर करें, और साथ नहीं छोड़नी एमसीक्यूज की, क्योंकि जब आप एमसीक्यूज देखते हो तो आपको पता चलता है कि देखना कैसे था. चार सेल इंजरी के साथ, लेकिन मोस्ट इम्पोर्टेंट क्या देखनी है, सब चीजें आप जो इनको रिहर्सल करोगे तो ही देखोगे ना पढ़ते हुए.
सिर्फ स्टडी अच्छी नहीं है, ये जो विल एमसीक्यू चीजों को पढ़ना है इसे कहते हैं एग्जाम ओरिएंटेड। सही। और मैम 20 जून से ऑनवर्ड्स चला जाएगा, अभी आपको हमसे बेटर आइडिया होगा थोड़ा सा ये पार्ट वन का एग्जाम। देखो उन्होंने बोला है 2 हफ्ते पहले बता देंगे ना। सही। तो अगर अभी तक तो आपको नहीं बताया? नहीं अभी तो नहीं। हाँ अभी बता भी नहीं सकते, जो जिस वजह से एग्जाम पोस्टपोन हुआ था वो वजह जो है वो ज्यादा ही हो रही है ना, कम तो नहीं हो रही। हाँ एग्जैक्टली, वो तो अभी जून में भी खत्म होने के चांसेस तो नहीं है, मतलब कम हो जाएगा लेकिन एग्जैक्टली खत्म तो नहीं होगा। अल्लाह करे। कह रही हूँ एक फौजी को और एक तालिबे इल्म को। हाँ एग्जैक्टली, वो तो तैयार रहने, लेकिन थोड़ा पता हो कि डेट ये है तो थोड़ा सा बंदा और पढ़ ले अपने हर एग्जाम की, और इनफैक्ट अपने आने वाले एग्जाम की भी, जो कि अपने अल्लाह के सामने देना है। तो बिल्कुल आप ना ये सुस्ती पन है ना, ये सूट नहीं करता अगर जिंदगी में कुछ बेहतर करना है। Exactly. For your part two, for your MRCP. तो जब आप शुरू करना है तो why not to bring quality work from very first? That's great. और हमें फाकी I feel the difference कि अब पढ़ने में अब थोड़ा motivation भी होती है, और ज्यादा वो एक वो जो stalemate होती है study के दौरान वो खत्म हो जाती है। इंशाल्लाह इंशाल्लाह, बस आप साथ ही पाएंगे हमें, आपका वन हो जाए तो आईएमएम में भी आगे भी हर